ओके यूट्यूब चैनल से भाई पोस्ट करनी है। कई फड़ के लिया कटाई बहुत तवा मारा जाएंगे करा यार करा देने गरम गरम तू पहले करा ना करा देना इसको लाने बाकी चल मिनट मार खाली के रखना आगे से भी हो जाता है। इधर रखें यार उतली ले लानी जे बेटा बड़ा छापर ले आके बांध ये सर इधर गरम दूसरे वाला आने को उधर वो दुकान पे चलेंगे वो दुकान का बैठा वो दुकान
ज्यादा पा लो तीन रोल है नहीं यार डबल टिक्की वाले प्रॉपर तो डाल दाल भी कम डालना हां जी इधर आ वो नाज़िम ने फौरन किया जी पैक चूल्हा जरा इधर कर चल आइए छापर खोल यार लो दो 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 टिक्कियां दो डे करते हैं छापर बना देगा ना मैं शानी कराता पैक कर थलियां दे इधर टंग थलियां ले के की आंदा जी तीन रोल है ये 80 हाँ जी कितने पैसे दे दूसरी ले आ दूसरी भी होगी शानी तो टांग दे मां हां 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 बा ये मेरे और दिया तो पैक है दूसरी ले आ अकेला और दे अकेला और दे अपना मत ये ऑर्डर है पाजी ठीक है ये ऑर्डर है अपना 100 वाली हजार का कांटेक्ट कितना ये तो 100 वाले ना दूसरी ले आ
ਉਧਰ ਕਰ ਲਾ ਜਦ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਹੋਣਾ हाँ नाम नजर आता है बैग है भाई रोटी में 2 घंटे बना ਆ ਭਾਈ ਦੇ इसको बाइंड कर सकते हैं तीन नाम दे दो रहते थे शान में दो रहते 5 शान वैसे डाल दो मैं इसका मत करी एक रहते में और पैसे डाल दें ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇ ਨੰਬਰ ਫੋਨ ਕਰੋ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਲਿਖਿਆ ਤੇ ਦਵਾ ਮਿਲ ਜਾਂਦਾ 250 ਕਰੋਗੇ ਤੇ ਇਹ ਨਾ ਆਪਣਾ ਕਿੰਨਾ ਦਾ
ਬੰਦੇ ਅਸੀਂ ਡੇਢ ਨਾਨ ਦੇਣੀ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕ ਨਾਨ पहले अगर देना पड़ेगा 3 टिक्कियां अंडा 6 ना 160 6 नान देंगे फायदा एक नान और दिया